मैं भीवा। जेल की बासी हवा अच्छी ना लगे, लेकिन मजबूरी है। लोग कहते हैं मैं अपने जुर्म की सजा भुगत रहा हूं, लेकिन जिंदगी ने जो हम पे जुर्म किए वो किसी ने ना देखे। फिर भी मैं खुश था उस जिंदगी में अपनी सुम्मी के साथ। जब वो हंसती मानो झरने फूट पड़े हों। मैं खुश था, बहुत खुश था उस जिंदगी में। मेरा गांव बिल्कुल वैसा ही जैसा दूसरे गांव होते हैं, जहां बिजली, पानी, रोजगार कुछ नहीं था, तो सिर्फ दुख, गरीबी, सूखा और भूख। और क्यों ना हो, काली भैंस, काला कौआ और काला अक्षर सब बराबर दो ही काम आते हम लोगों को, दारू बनाना और दुख तकलीफ उठाना। मैंने भी वही किया, मरता क्या ना करता। जो हो रहा था और जो होने वाला था उसकी बिल्कुल भी समझ न थी। एक दिन पता लगा कि मेरा अपना बाप सुम्मी के लिए नजरें गड़ाए बैठा है। अरे नहीं देख। भीवा! भीवा! अंदर का लावा फूट पड़ा और जो नहीं होना था वो हो गया। सुमी, जो मैंने सुना वो सच है? सुमी, सच बता। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे मत मारो, मेरी जान बख्श दो। मार डाला, ये तो होना ही था। जाने ये जिंदगी कब तक इस भीवा को ऐसे ही तड़पाती रहेगी। ना जाने कितने भीवा और सुमी जी रहे होंगे ऐसी जिंदगी। कब वो वक्त आएगा जब भीवा और सुम्मी जी सकेंगे अपनी जिंदगी। कब आएगा वो वक्त?